जय हिंद एवरीवन। 12th पास की काफ़ी बड़ी वैकेंसी आ चुकी है। जी हाँ, आकाशा एयरलाइंस ने कैबिन कुक वैकेंसीज निकाल दी हैं। इसमें आपके फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो चुके हैं। आपकी लास्ट डेट आने वाली 26 जनवरी और ये मेल एंड फीमेल दोनों के लिए है। और इसमें बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो इसमें आपका इंडियन होना जरूरी है। आपके पास पासपोर्ट, पैन कार्ड एंड आधार कार्ड होना चाहिए। आपकी एज रहेगी इसमें 18 से लेकर 28 साल तक। आपकी हाइट रहेगी फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर, मेल के लिए रहेगी 167.5 सेंटीमीटर्स। इसमें आपको 12th पास होना जरूरी है। आपका बीएमआई होना चाहिए आपकी हाइट के अकॉर्डिंग। और ये मेल और फीमेल दोनों के लिए है। तो इसको हम भरिए और हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।